الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب. آج کی تراوی میں سورہ مائدہ ختم ہوئی اور سورۃ الانعام کا کچھ حصہ پڑھا گیا. آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے میں نے سورہ مائدہ کی ایک آیت کا انتخاب کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اہل ایمان سے، اصحاب رسول رضوان اللہ علیہ اجمعین سے خطاب کر کے فرمایا کہ اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ تمہیں ضرور بضرور کچھ شکاری پرندوں اور جانوروں سے آزمائے گا، تمہاری آزمائش کرے گا. ایسے شکاری پرندے یا ایسے شکاری جانور جن کو تم اپنے ہاتھ سے پا سکو گے، ہاتھ سے پکڑ سکو گے یا اپنے نیزے سے پکڑ سکو گے. اور اللہ ایسا اس لیے کرے گا، لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب، کہ تم میں سے کون واقعی معنوں میں بن دیکھے اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتا ہے. اصل کیا ہے، عرب کے لوگ شکار کے بڑے شوقین تھے. شکار کرنے کا بڑا شوق تھا عرب کے لوگوں کو، جانوروں کو شکار کرنا، پرندوں کو شکار کرنا. اور شکار کرنے کا شوق، یہ شوق نہیں ہوتا ہے، اسے جنون کہنا چاہیے. وہ شوق کی حد میں نہیں رکتا ہے، وہ جنون کی حد کو چلا جاتا ہے جس کے اندر بھی وہ شکار کرنے کا شوق ہوتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں، تو عربوں کی طبیعت میں، مزاج میں یہ شکار کرنے کا شوق تھا، یہ شکار کرنے کا جنون تھا. حج یا عمرہ کرنے کے لیے جب ہم احرام پہن لیتے ہیں، تو احرام پہننے کے بعد شکار کرنا ناجائز. احرام پہننے کے بعد حاجی کے لیے بھی یا عمرہ کرنے والے کے لیے بھی شکار کرنا ناجائز، جب تک کہ وہ عمرے سے فارغ نہ ہو جائے اور حلال نہ ہو جائے، جب تک کہ وہ حج سے فارغ نہ ہو جائے، حلال نہ ہو جائے، شکار کرنا ناجائز ہوتا ہے حالت احرام میں. اب ہوا یہ کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عمرے کے سفر پہ نکل رہے تھے، عمرے پہ روانہ ہو رہے تھے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کے تقوی کا امتحان لینا چاہا، اور پہلے ہی صحابہ کو بتا دیا گیا سفر پہ نکلنے سے پہلے، دیکھو عمرے پہ جا رہے ہو، احرام پہن کے جا رہے ہو، دوران سفر اللہ تمہارا امتحان لینے والا ہے، تمہاری آزمائش کرنے والا ہے. کہا کہ ایسے شکاری پرندے، ایسے شکاری جانور تمہارے قریب آئیں گے، بہت نزدیک آئیں گے تمہارے، اور تمہارے صبر کا امتحان لیں گے. کہاں تک؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات اور اس کے فرامین کی تابع داری کرتے ہو. لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب. صحابہ کہتے ہیں جیسے اللہ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا، سفر شروع ہوتے ہوئے جیسے تنبیہ فرمائی، واقعتاً جب ہم مدینے سے مکہ کے لیے روانہ ہوئے تو شکاری پرندے اتنا قریب آ کے بیٹھے تھے ہم سے، تیر چلانے کی بھی ضرورت نہیں، بس ہاتھ بڑھاؤ اور پکڑ لو. مگر پکڑنا منع ہے، شکار کرنا منع ہے.
ये आयत देखिए, सिर्फ सहाबा के लिए नहीं, कियामत की सुबह तक आने वाले अहले ईमान के लिए अल्लाह के एक कानून को समझाती है, अल्लाह के एक कानून को बताती है। वो क्या है जानते हैं? अल्लाह जब किसी बंदे का इम्तिहान लेना चाहता है, उसके तकवे का, उसके ईमान का, उसके यकीन का, उसके तवक्कुल का, जब अल्लाह इम्तिहान लेना चाहता है तो इम्तिहान के असबाब को उस बंदे से करीब कर देता है। जब अल्लाह किसी को आजमाना चाहता है तो आजमाइश के असबाब को उस बंदे से करीब कर देता है। मिसाल के तौर पर किसी को अल्लाह तबारक व ताला आजमाना चाह रहा है माल के जरिए, उसके सामने ऐसे ऑफर आएंगे कि बस चुटकियों में जो है करोड़पति बन जाओगे, बस करना क्या है, हलाल हराम को भूल जाना है, थोड़ी देर के लिए जायज नाजायज को भूल जाना है, चुटकियों में करोड़पति बन जाओगे, बाद में तौबा कर लेंगे। हां, जिसको अल्लाह किसी को माल के जरिए आजमाना चाहता है उसके सामने ऐसे मौके आते हैं, बस हां कहने की देर, हां कहे और कदम बढ़ा दे तो फिर दौलत ही दौलत है घर पे। किसी को अल्लाह औरत के जरिए से आजमाना चाहता होगा, हमारे नौजवानों के लिए कह रहा हूं मैं, औरत के जरिए से किसी को आजमाना चाहता होगा, औरत का फितना करीब आएगा, कोई आपको देखेगी मुस्कुराएगी, समझ रहे? ये सब अल्लाह का कानून है। अल्लाह बंदों को आजमाने के लिए आजमाइश और इम्तिहान के असबाब को करीब करता है। बुराई के असबाब हमारे सामने लाता है, क्योंकि असल तकवा यही, देखो बुराई पे मुझे कंट्रोल हासिल है और मैं बुराई से बच रहा हूं, यही असल तकवा है। बुराई करना मेरे बस में है, मेरे काबू में है, गुनाह मैं कर सकता हूं और नहीं कर रहा हूं, यही असल तकवा है। मैं सुबह से शाम तक मस्जिद में सुभान अल्लाह कहते बैठा रहा और शाम को बोला अल्लाह का शुक्र है आज मैंने अपनी आंखों से किसी अजनबी औरत को नहीं देखा। ठीक है, अच्छी बात है, मगर कोई कारनामा मैंने अंजाम नहीं दिया। कमाल क्या है, कारनामा क्या है? कमाल और कारनामा यह है कि कॉलेज को गया हुआ एक स्टूडेंट जो सुबह कॉलेज गया शाम वापस आया, वो कहे कि अल्लाह का शुक्र है कि आज सुबह से शाम तक मैंने अपनी आंखों से किसी लड़की को नहीं देखा, किसी औरत को नहीं देखा। बुराई के असबाब हमारे सामने हो, बुराई हमारे काबू में हो, बुराई हमारे कंट्रोल में हो, गुनाह हमारे बस में हो और हम बुराई से बच रहे, गुनाह से बच रहे, यही असल तकवा है। और जिंदगी में अल्लाह के इस कानून को समझने की जरूरत है, अल्लाह के इस कानून को समझने की जरूरत है। जब गुनाह के मौके आ रहे हैं, बुराई के मौके आ रहे हैं और फिर भी हम हर मौके से बच रहे हैं, हर गुनाह से बच रहे हैं, यही असल तकवा है भाइयों। आप जरा सोचिए ना, उसने क्या नेकी की? हम बार बार वो हदीस सुनते हैं लेकिन उस हदीस में वाकईतन बड़े सबक हैं गौर करने के। वो जो बनू इसराइल के तीन लोग गार में फंस गए थे, हाँ जा रहे थे, बारिश हुई, बारिश से बचने के लिए गार के अंदर दाखिल हुए, एक चट्टान लुढ़कती हुई आई, गार के दहाने पे बैठ गई, गार का मुंह बंद हो गया, तीनों मिलकर भी हटाए तो हटाना तो दरकिनार हिला भी नहीं सकते। उन्हें मौत अपनी आंखों के सामने नजर आने लगी, लगा कि अब बस इसी गार के अंदर आखिरी सांस हमें लेनी है। फिर तीनों ने मिलकर क्या तय किया? तीनों को ख्याल आया, अल्लाह ने उनके दिल में बात डाली कि देखो अपनी जिंदगी की किसी नेकी को याद करके, बड़ी सी बड़ी नेकी को याद करके हम में से हर शख्स उस नेकी के वसीले से रब से मांगे और दुआ करे।
तो आप जानते हैं कि तीनों ने, हर एक ने बारी बारी अपनी जिंदगी की भी बड़ी से बड़ी नेकी को याद करके दुआ की। पहले शख्स की दुआ पे चट्टान जरा हटी, दूसरे शख्स की दुआ पे और हटी, तीसरे शख्स की दुआ पे पूरी तरह हट गई, सही सालिम निकल गए। उसमें से एक शख्स ने क्या कहा था, उसकी नेकी क्या थी, और वो भी जिंदगी की बड़ी नेकी, जिंदगी का सबसे बड़ा अमल। उसने कहा, परवरदिगारा तू जानता है मेरी एक चचाजात बहन थी, मैं उससे मोहब्बत करता था और मैं उससे बुराई करना चाहता था, लेकिन वो तुझसे डरने वाली थी। बार बार मेरे इसरार के बावजूद कभी वो बुराई पे आमादा ना हुई, लेकिन एक मर्तबे जब कुछ मुश्किल वक्त उस पर आया, लाचार हो गई, गरीब हो गई, नादार हो गई, वो मजबूर होकर मेरे पास पैसा मांगने के लिए आई। मैंने कहा मदद करूंगा जरूर, पैसा दूंगा जरूर, लेकिन पहले मेरी ख्वाहिश पूरी करना है। वो अल्लाह की बंदी मजबूरी में मान गई और मैं उसके सामने बैठ भी गया। परवरदिगारा तू जानता है जब मुझे उस पर पूरा कंट्रोल हासिल हो चुका था, उसने उस वक्त तेरा खौफ मुझे दिलाया था, कहा था कि भाई अल्लाह से डरो और मेरी आबरू पामाल ना करो, मेरी इज्जत ना लूटो, अल्लाह से डरो। अल्लाह तू जानता है कि जब मुझे उस पर पूरी तरह से काबू और कंट्रोल हासिल था, लेकिन उस लम्हे उसने जो तेरा खौफ दिलाया, उस दिन मैं बुराई किए बगैर तेरे डर से उठ के चला आया था। परवरदिगारा अगर मेरा ये अमल तुझे पसंद आया है, आज मैं उस अमल के वसीले से दुआ कर रहा हूं कि इस मुसीबत से हमें नजात दे, इस चट्टान को हटा दे। चट्टान हट गई। अल्लाहु अकबर। कौन सी नेकी उसने की? वो तो बुराई पे इसरार कर रहा था, उसका गुनाह नेकी में कैसे बदल गया? वो तो बुरी नीयत का था, बुरे इरादे का था, बुराई करना चाहता था, लेकिन उसका ये गुनाह नेकी में यूं बदल गया कि बुराई पे जब उसे काबू और कंट्रोल हासिल हो गया, तब उसने अल्लाह के डर से बुराई न की। इस तरह उसका गुनाह नेकी में बदल गया। तो देखो आज जिस माहौल में हम जी रहे हैं, कदम कदम पर बेहयाई, उरियानियत, बरहनगी, हलाल हराम की तफरीक नहीं, जायज नाजायज की तफरीक नहीं, अजीब माहौल और हालात में हम जी रहे हैं। अल्लाह से डरने वाले बंदों के लिए यही चैलेंज है, यही इम्तिहान है, जिस इम्तिहान का तज़किरा कि अल्लाह ने इस आयत में सहाबा से किया कि ईमान वालों, अल्लाह तुम्हें जरूर आजमाएगा ऐसे शिकारी परिंदों के जरिए से जिसे तुम अपने हाथ से पकड़ सकोगे, लेकिन यह ऐसा वक्त होगा कि तुम्हारे लिए उनका शिकार करना मना होगा। अब यह हर एक के ईमान की बात है, हर एक के तकवे की बात है, अल्लाह के खौफ की बात है कि कौन कितना रब्बुल आलमीन से डरता है और कौन कितना गुनाहों से बचता है। रब्बुल इज्जत से दुआए के परवरदिगार मुझ कहने वाले को भी, आप सभी सुनने वालों को भी, गुनाहों से, मासियतों से और अल्लाह की नाफरमानी से कदम कदम बचाए। अल्लाह जिंदगी भर हम सबको, आप सबको इताअत व फरमाबरदारी के रास्ते पे साबित कदम रखे। अल्लाहुम्मा आमीन। वाखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।